मान लो आपको छींक आई पर सामने लोग थे, आपने छींक को रोक लिया। स्नीजिंग एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है। जब नोज के अंदर कोई इरिटेंट जैसे डस्ट, स्मोक, एलर्जी ट्रिगर करता है तो ब्रेन हमारा सिग्नल देता है फोर्सफुल एक्सपेल का। ये एक इंटरनल एक्सप्लोजन की तरह होता है विद 160 किलोमीटर पर आवर एयर प्रेशर। जब आप छींक को जबरदस्ती रोकते हो तो एक मैसिव प्रेशर जो बाहर निकलना चाहता है अंदर ही रिडायरेक्ट हो जाता है एंड इट कैन बी डेंजरस। मोस्ट ऑफ द टाइम्स कुछ नहीं होता, लेकिन इसके कुछ रेयर डॉक्यूमेंटेड रिस्क हैं, जैसे कि मिडिल ईयर डैमेज, नेजल कार्टिलेज इंजरी, थ्रोट टीयर और लंग कोलैप्स। ये रेयर जरूर हैं बट रियल हैं। सो इट्स बेटर टू लुक ऑकवर्ड फॉर 2 सेकंड देन अ मेडिकल इमरजेंसी।